हेलो गाइस, वेलकम टू बैक टू द नया चैनल। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो ज़रूर कर दीजिएगा और उसके बगल वाला बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारे सारे नोटिफिकेशंस आपके पास पहुंचेंगे सबसे पहले। तो आज मैं लेके आ गई हूँ एक किचन सेट अनबॉक्सिंग वीडियो। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो मैं आप लोगों को वन बाय वन थिंग शो करती रहूँगी। मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि एक स्टोव तो इसमें इस टाइप का 2 व्हील्स भी लगा है और इसका जो ये रेड और वाइट कॉम्बिनेशन है ना, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और इसमें हमारे 2 मतलब गैस और इसके साथ है हमारा एक सिलेंडर। कलर इज वाइट एंड हियर इज द पिंक कलर। We also open this and here is okay. So what will show? Okay, so this is a cup. This is a long cup with a handle और यहाँ पे क्यूट सा स्टिकर भी है स्ट्रॉबेरी का।